हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये है योगी कंटिका। ये कोई आम टैबलेट नहीं है, ये एक आयुर्वेदिक टैबलेट है जो कि आपके गले के खराश के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद और बहुत अच्छी टैबलेट है। इसके यूज़ करने से आपके गले में जो भी इन्फेक्शंस है या सोर थ्रोट या गले में जो पेन हो रहा है, खांसी आ रही है, उससे आपको तुरंत राहत मिल जाएगा। और बात करें इसके प्राइस की तो ये 50 रुपीज़ की 70 टैबलेट आती है और ये कहीं भी आसपास आपको मिल सकती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा योगी कंटिका टैबलेट।